देखो, ये जब से हमारे घर में ये पिद्दा सा आया है ना, तो इसने तो हमारी ज़िंदगी में बवाल मचा दिया है। अभी चाय भी नहीं पीने दे रहा। अभी सुबह ही हुई है, हम चाय पीने के लिए बैठे हैं तो सुबह सुबह ही आ गया। बस देखता है कि ये बाहर घूम रहे हैं तो मैं क्यों अंदर हूँ पिंजरे के, तो जल्दी से झट से बाहर आया तो अभी खेल रहा है हमारे साथ। देखो क्या कर रहा है। अभी बातें बातें इसने इतनी की, मैंने सोचा चलो इसकी वीडियो बनाते हैं, तो तभी बोलना बंद हो गया कि अच्छा आप हमारी वीडियो बना रहे हो तो मैं बोलूँगा ही नहीं।